अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज मैं आपको दिखाने लगा हूँ कि ये ना फ्रिज की टोकरी है। दरवाज़े की टोकरी, फ्रिज के दरवाज़े की टोकरी, जो छोटी टोकरियाँ टमाटर के लिए, अंडे के लिए बनी होती हैं, छोटी चीज़ों के लिए, वो टूट गई है। तो उसे हम कैसे मरम्मत करेंगे, कैसे उसे रिपेयर करेंगे, ये ड्रिल मशीन के साथ सुराख कर लेने हैं हमने। अगर आपके पास ड्रिल मशीन नहीं है तो आप लोग किसी चीज़ को गर्म करके भी कर सकते हैं। और उस हमने सारी टोकरी को कर लेने हैं सुराख। उसके बाद अल्फ़ी लगा के जोड़ना है। अभी सुराख करके अल्फ़ी लगा के जोड़ेंगे। फिर इसके बाद तार के साथ सुराखों को परोलेंगे तो फिर मजबूत हो जाएगी। आगे अल्फ़ी के साथ जोड़ते हैं, वो आपको दिखाते हैं कैसे जोड़ना है। पहले भी ये टूटी थी तो अल्फ़ी लगाई थी, लेकिन फिर टूट गया। जब दबाव दबाव पड़ता है तो फिर टूट जाती है। इसीलिए मैंने वो ना सुराख करके तार, पित्तल की तार, जो तांबे की तार उसके साथ परो लेनी है। ये देखें, अभी अल्फ़ी लगानी है सुराख करके। अभी सुराख एक साइड पे रह गया, एक साइड पे हो गए, और उसके बाद लगाएंगे अल्फ़ी। अभी ये देखें, अभी वो काम हो गया। अभी अल्फ़ी लगानी है। अल्फ़ी लगाएंगे तो ये अल्फ़ी लग के थोड़ी पक्की हो जाती है। और तार लगाने से, अभी तार लगाएंगे तो वो और मज़बूत हो जाएगी। ये तार मेरे पास सड़ी हुई मोटर की पड़ी हुई थी, लेकिन मैंने वो ही लगा दी, नई तार नहीं लगाई। अगर आपके पास तार ना हो तो वो तीन नत्ती तार वाली तार भी निकाल के लगा सकते हैं, तो ये बहुत पक्की मज़बूत हो जाती है। सुराख का भी एक साथ कर लें या कोई किल को गर्म करके कर लें। अभी ये देखें, ये दरवाज़ा है फ्रिज का। अभी हमने सारी टोकरियाँ लगानी है। ये फ्रिज ना ख़राब हुई थी तो गैस डलवा के ये भी तैयार करनी है। को टोकरियाँ सारियाँ धो के लगानी है। ये टोकरी टूटी हुई है तो ये लगानी है। अभी ये देखें, सबसे नीचे लगाएंगे। ये पहले भी सबसे नीचे लगी हुई थी, तो ये देखें अभी ये लग गई है। ऊपर से जहाँ से दबाव आना है तो वहाँ से मैंने तार परो दी है, और अल्फ़ी भी लगी हुई। ये बिल्कुल ठीक है, पक्का काम है। बाकी सारी टोकरियाँ लगाएंगे। ये किचन में पड़ी हुई है, इसलिए वो रोटियां पड़ी हुई हैं, साथ में चूल्हा पड़ा हुआ है, इसीलिए सारा खलारा किचन में पड़ा हुआ है। अच्छा, आप लोगों को अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक्स फॉर वॉचिंग।